क्या आप जानते हैं हिमालय का जन्म कैसे हुआ? भारतीय महाद्वीप का जन्म लगभग 100 मिलियन वर्ष पहले हुआ था और तकरीबन 50-60 मिलियन साल पहले भारत का एशियाई महाद्वीप से टकराव हुआ, जिससे हिमालय पर्वत श्रृंखला का जन्म हुआ। ये टकराव भूमिगत चलन के कारण हुआ था और इसने भारतीय महाद्वीप को उठाने के साथ साथ हिमालय की उत्पत्ति को भी उत्पन्न किया। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।